हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सेब्य कुमार और मैं आपका मेरे यूट्यूब चैनल सेब्यामेंटर में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं वेल्डिंग इलेक्ट्रोड करंट के बारे में। जनरली इलेक्ट्रोड का जो साइज होता है वो पार्ट जिसका हम वेल्डिंग करना चाहते हैं के थिकनेस के ऊपर डिपेंड करता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको अलग अलग इलेक्ट्रोड के साइज के अनुसार कितना करंट रखना चाहिए इसके बारे में बताऊंगा। वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि कोई जानकारी मिस ना हो। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेल्डिंग के दौरान इलेक्ट्रोड का साइज का सिलेक्शन अच्छी तरह से करना चाहिए जिससे वेल्डिंग के दौरान कोई वेल्डिंग डिफेक्ट ना आने पाए। इलेक्ट्रोड का करंट भी अच्छी तरह से सेट करना चाहिए। लो वेल्डिंग करंट के कारण इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन हो सकता है, वहीं हाई करंट के कारण स्पैटरिंग या अंडरकट जैसे वेल्डिंग डिफेक्ट आते हैं। इसलिए इलेक्ट्रोड का जो करंट का सिलेक्शन एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर होता है। रिपेयर या मेंटेनेंस के दौरान कई प्रकार के मेटल में वेल्डिंग करना पड़ता है। जैसे कहीं पर माइल्ड स्टील का मेटल होता है तो कहीं पर स्टेनलेस स्टील का मेटल होता है तो कहीं पर कास्ट आयरन का मेटल होता है। अलग अलग मेटल के अनुसार अलग अलग इलेक्ट्रोड का भी चयन करना पड़ता है। जैसे माइल्ड स्टील में मान लो हमें वेल्डिंग करना है तो इसके लिए हमें माइल्ड स्टील के इलेक्ट्रोड का चयन करना चाहिए। उसी प्रकार यदि हमारा मटेरियल जो है एसएस का है, स्टेनलेस स्टील का है, तो उसके लिए स्टेनलेस स्टील का इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल करना चाहिए। और यदि हमारा जो मेटल है वो कास्ट आयरन का है तो हमें कास्ट आयरन के वेल्डिंग इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल करना चाहिए। आइए अब हम देखेंगे कि अलग अलग डायमीटर के इलेक्ट्रोड के लिए कितना करंट रेंज होना चाहिए। यदि हमारा इलेक्ट्रोड का डायमीटर 2.5 mm है और वेल्डिंग इलेक्ट्रोड E6010 है तो इसके लिए जो करंट रेंज होना चाहिए वो है 40 टू 80 एम्पियर। उसी प्रकार यदि हमारा इलेक्ट्रोड का डायमीटर 2.5 है और वेल्डिंग इलेक्ट्रोड E6011 है तो इसके लिए करंट रेंज 42 एम्पियर होता है। और 60-13 का जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड है उसके लिए करंट रेंज होता है 45 टू 90 एम्पियर। उसी प्रकार 7018 इलेक्ट्रोड के लिए अपना जो करंट रेंज होना चाहिए वो होता है 70 टू 110 एम्पियर। अब हम देखेंगे यदि इलेक्ट्रोड का डायमीटर 3.2 mm है तो हमारा जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड 6010 के लिए कितना करंट रेंज होना चाहिए। इसके लिए करंट रेंज होता है 75 टू 125 एम्पियर। उसी प्रकार 6011 इलेक्ट्रोड के लिए अपना वेल्डिंग का जो करंट रेंज होता है वो भी 75 टू 125 एम्पियर होता है। और 60-13 का जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड है उसके लिए अपना करंट रेंज होता है 80 टू 130 एम्पियर। और 7018 इलेक्ट्रोड के लिए करंट रेंज होता है 105 टू 155 एम्पियर। ये सब हमारा 3.2 mm इलेक्ट्रोड डायमीटर के लिए करंट रेंज हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि 4 mm इलेक्ट्रोड के लिए कितना करंट रेंज होना चाहिए। यदि हमारा इलेक्ट्रोड 6010 है तो इसके लिए जो करंट रेंज है 110 से 170 एम्पियर। उसी प्रकार 6011 के लिए भी अपना करंट का रेंज होता है 110 टू 170 एम्पियर। और 60-13 का जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड है उसके लिए करंट रेंज होता है 105 टू 180 एम्पियर। और 7018 के लिए अपना जो करंट रेंज होता है 130 टू 200 एम्पियर। आइए अब हम देखते हैं 5 mm इलेक्ट्रोड के लिए कितना करंट रेंज होना चाहिए। यदि हमारा इलेक्ट्रोड 6010 का है तो इसके लिए करंट रेंज होता है 140 टू 215 एम्पियर। उसी प्रकार 6011 के लिए वेल्डिंग का करंट रेंज होता है 140 टू 215 एम्पियर। और 60-13 का जो इलेक्ट्रोड है उसके लिए करंट रेंज होता है 150 टू 230 एम्पियर। और 7018 इलेक्ट्रोड के लिए करंट का रेंज होता है 200 टू 275 एम्पियर। आशा करता हूँ आपको इलेक्ट्रोड डायमीटर के अनुसार वेल्डिंग का करंट कितना होना चाहिए इसके बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो यदि आप 1% भी काम कर लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स तथा फैमिली मेम्बर्स को शेयर करें
ताकि अधिक से अधिक लोग इसकी जानकारी ले सकें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की जानकारी मिलती रहे।